अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आप सब लोग के? आई होप आप सब लोग बहुत खैरियत से होंगे, अच्छे से होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे और ऑफ़ कोर्स अपने इर्द गिर्द लोगों का और अपने जानवरों का ऑफ़ कोर्स। वेल, आज की जो मेरी वीडियो है वो सिर्फ़ एक सवाल है मुझे आप लोगों से पूछना कि आप लोग ने अक्सर देखा होगा, इनफैक्ट फ़ेसबुक पे आजकल ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा वायरल भी हुई है, काफ़ी ज़्यादा वीडियो चल भी रही है कि यहाँ पे 14 अगस्त के दिन भोंपू का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हुआ था। अ, कुछ लोगों को मैं बताती चलूँ कि भोंपू क्या है। भोंपू वो एक टॉय है जो कि बच्चों के लिए शायद ये बनाया गया था कि बच्चे उससे इस्तेमाल करेंगे, खेले कूदेंगे, उनको शायद अच्छा लगेगा। मगर 14 अगस्त के दिन ये वो चीज़ है जिससे लोगों की रातों की नींदें हराम हो जाती हैं। पूरा पूरा दिन उनका मतलब मुसीबत से गुजरता है क्योंकि वो उसकी आवाज़ इतनी ज़्यादा कानों में लगती है कि इंसान का दिमाग आउट हो जाता है। सवाल ये है मेरा आप लोगों से कि क्या आप लोगों को ये चीज़ कैसी लगती है कि जब एक जानवर, एक डॉग कोने में सड़क के किनारे सो रहा है, आराम से सो रहा है, और ये एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार चार लड़के मिलके वो भोंपू उसके सर पे बजाए जा रहे हैं। यहाँ तक कि वो डॉग परेशानी से डर गया और उसको समझ में नहीं आया कि वो क्या करे। अब ये चारों लड़के मिलके उसके मुंह पे ज़ोर ज़ोर से ये भोंपू बजाए जा रहे हैं। अब अगर वो डॉग आगे से काट दे तो फिर क्या रिएक्शन होगा आप लोगों का कि हाय बेचारे को काट लिया, ये डॉग पागल है, इसको मार दो, डॉग कलिंग होनी चाहिए, डॉगों को मार देना चाहिए। क्या आप लोगों के अंदर इंसानियत है? पहले आप लोग एक अच्छा इंसान बने, एक अच्छा इंसान बनने की कोशिश कीजिए, फिर उसके बाद आप ये डिसाइड करिएगा कि कौन पागल है और कौन नहीं। मुझे हैरानी इस चीज़ से होती है, मुझे ये अफ़सोस होता है मुझे ये देख के कि हमारे हमारे लोग, जो हमारी अवाम है, यंगस्टर्स हो गए, एल्डर्स हो गए, सीनियर सिटीजन्स हो गए, जब वो लोग इस तरह की हरकतें करेंगे तो फिर आने वाली जो जनरेशन है वो क्या सीखेगी? येट अगेन ये बात वहीं पे आती है कि आपके घर का माहौल कैसा है। अगर वालिदैन अपने बच्चों की ज़रा तरबियत ज़रा गौर से कर लें, सोच समझ के कर लें कि अगर वो बच्चे हैं उनके घर में तो उनको तरीका बताएं, उनको समझाएं कि क्या चीज़ सही है, क्या चीज़ गलत है। तंग करना तो वैसे ही किसी के साथ भी सही चीज़ नहीं है, फ़जूल में आप किसी को तंग क्यों कर रहे हैं? एक डॉग अपना आराम से रोड के किनारे सो रहा है, उस पे आप जाकर ये भोंपू आप उसके सर पे बजाए जा रहे हैं। आई एम श्योर अ लॉट ऑफ पीपल ऑफ यू हैव बीन वॉच्ड दैट वीडियो विच इज़ ऑलरेडी रनिंग ऑन द फेसबुक रील्स। मुझसे तो देखी नहीं गई क्योंकि मुझे तकलीफ़ इस बात की हो रही थी कि भाई ये क्या है, ये क्या किस किस्म की इंसानियत है, क्यों है ऐसा? आप लोगों को इस्तेमाल करना, आप लोग खुश होइए या आप बेज़ुबान जानवर को क्यों तंग कर रहे हैं? ये हमेशा याद रखिएगा कि अगर आप कोई गलत काम करते हैं, अगर आप किसी के साथ गलत करते हैं तो अल्लाह ताला की लाठी बेआवाज़ है। अल्लाह ताला वैसा ही करेगा जैसा आप लोग करेंगे दूसरों के साथ।